अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक हम सबको खुश रखे और हंसता खेलता रखे। अच्छा जी, आज की जो वीडियो है ये तकरीबन हर शॉपकीपर की प्रॉब्लम है, हर घर की प्रॉब्लम है। यानी कि हर वो उस बंदे की प्रॉब्लम है जो बिज़नेसमैन है, जो काम करता है और उसको इन कैलकुलेटर्स की ज़रूरत पड़ती है, इस्तेमाल करते हैं। तो इनके कैलकुलेटर्स की कोई भी मसला है, ये मैं आपको लेके आया हूँ कि ये मेरे पास तकरीबन 6 किस्म के अलग अलग किस्म की कंपनियों के हैं। यानी कि ये एक है, ये कैसियो का है, ठीक है। तो ये कैसियो लिखा हुआ है, ठीक है, ये कैसियो का कैलकुलेटर है। और इसके बाद ये सिटीज़न का है, ठीक है। और ये एक जो है ये ये भी सिटीज़न में ही आ जाता है कंपनी। तो एक ये SAS गोल्ड है, ठीक है। और एक ये वाला है, ये भी सिटीज़न का है। और ये जो है ये भी आपको सिटीज़न का ही नज़र आएगा। तो इस तरह के कैलकुलेटर्स जिन लोगों के पास हैं और उनको कोई प्रॉब्लम है, यानी कि कुछ सेल चेंज करने का मसला है, आपको नहीं समझ आती कि इसका सेल कैसे चेंज करना है, ठीक है, तो वो इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। ये मैं 6 किस्म के कैलकुलेटर्स की वीडियो बनाई इसलिए है कि मैं सबकी इंशाल्लाह 1 बाय 1 तो बनाऊंगा ही, लेकिन ये बनाने का मकसद ये है कि अगर आपके पास इनमें से कोई भी कैलकुलेटर है और उसका किसी किस्म का कोई मसला प्रॉब्लम आती है आपको सेल डालने के बाद भी, तो इंशाल्लाह आप मुझे कमेंट करके पूछें, मैं इंशाल्लाह उसका मसला हल करूँगा, आपको बता दूँगा कि ये कैलकुलेटर में क्या मसला है। अगर वो ठीक होता हुआ तो ठीक लाजमी होगा, आपको वीडियो के ज़रिए ही बता दूँगा कि वो कैसे ठीक करना है। और जनरली जो बात है, अक्सर लोगों को इनके सेल डालने का ही नहीं पता, सेल कैसे डालने हैं। और वो तो जब दुकानदार के पास जाता है तो दुकानदार अपनी वो दिहाड़ी लगा लेता है, हालांकि इसके इतने मुश्किल सेल नहीं डलते। अगर आप इनके सेल वैसे बाज़ार से लेने जाएं 40-50 रुपये तो एक सेल इसका मिल जाता है। अगर हम यही सेल अपनी किसी शॉपकीपर के पास जाकर डलवाएंगे तो वो हमसे 200, 250, 300 तक ले लेगा, ठीक है। तो आपका फ़ायदा ही है इस वीडियो को बनाने का। अगर आप हासिल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखें, शेयर करें, लाइक करें। और आपको कोई मसला इन कैलकुलेटर्स में है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, इंशाल्लाह मैं उस पर एक मुकम्मल वीडियो बना दूंगा। या आप मेरे से व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं, या मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दें कि ये कंपनी का और ये नंबर का कैलकुलेटर है, उसका ये मसला है। तो इंशाल्लाह मैं उस पर एक मुकम्मल वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा और आप उसको देखते रहें और इन्जॉय करते रहें और फ़ायदा हासिल करते रहें। लेकिन ये फ़ायदा दूसरों को भी पहुँचाएँ, वो कैसे? अब जब ये वीडियो आप शेयर करेंगे तो ज़ाहिर है दूसरों को भी इसका फ़ायदा मिलेगा। तो जिसको भी इस कैलकुलेटर में, इन कैलकुलेटर जो मेरे पास 6 पड़े हैं, इनमें से किसी का कोई मसला है तो वो कमेंट सेक्शन में मुझे वो कैलकुलेटर का नाम बताए, उसकी कोई मसला बताए, या आप व्हाट्सएप पे रब्ता करें, मैं इंशाल्लाह उसकी पूरी वीडियो बना के आपको दिखा दूँगा। तो उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है, क्योंकि मेरी वीडियो को ज़्यादातर इंडियंस बहुत देखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनका शुक्रिया जो देखते हैं और इससे फ़ायदा हासिल करते हैं, और वो शेयर भी करते हैं, लाइक भी करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं। तो जो पाकिस्तान ऑडियंस है उनसे भी गुजारिश है कि वो भी मेरी वीडियोज़ को शेयर भी किया करें, लाइक भी किया करें और चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें। और उन लोगों का भी शुक्रिया स्पेशली जो सिर्फ मेरी वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते या लाइक कमेंट वगैरह नहीं करते, तो उनका भी तहे दिल से शुक्रिया कि वो कुछ ना कुछ तो देखते ही हैं ना, तो फ़ायदा तो है, लेते ही हैं ना, फ़ायदा हासिल करते ही हैं। तो आप मज़ीद भी इसको शेयर करें और दूसरों को भी फ़ायदा पहुँचाएँ। इस चैनल पे आपको इसी तरह की वीडियोस मिलेंगी, घड़ी के सेल कैसे डालने हैं, वॉल क्लॉक का सेल, वॉल क्लॉक की प्रॉब्लम, घड़ियों के प्रॉब्लम, चैन छोटा बड़ा करना, आई ग्लासेस के नोज़ पैड, टांगें टूट जाती हैं आई ग्लासेस की, या कुछ शीशे का मसला, एवरीथिंग इस चैनल पे आपको मिलेंगी। जब आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे इंशाल्लाह आपको काफ़ी कुछ मिलेगा उसमें। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि मेरी आपको ये वीडियो भी पसंद आई और मेरी बातें भी समझ आ गई होंगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पर। जो भी आपको मसला हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, किसी भी टॉपिक पर आप वीडियो मुझसे लेना चाहते हैं या बनवाना चाहते हैं, ऐनक के मसला है या वॉल क्लॉक है या सन ग्लासेस, आई ग्लासेस, या आपको ये कैलकुलेटर, वॉल क्लॉक, किसी किस्म का भी आपको मसला है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। इंशाल्लाह मैं उस पर आपकी वीडियो बना दूंगा या आपका व्हाट्सएप के ज़रिए ही आपका मसला हल कर दूँगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।